अगर इन जानवरों की गर्दन ना होती तो ये कुछ ऐसे दिखाई देते। लेकिन पहले अगर आपने वीडियो को आखिर तक देखकर लाइक और सब्सक्राइब कर दिया तो शायद कल आपका दिन लग ही जाए। सबसे पहले जंगल का सबसे खूबसूरत फ्लेमिंगो बिना गर्दन के ऐसा लगता है जैसे किसी ने गुलाबी तकिया खड़ा कर दिया हो। वहीं लंबा और डरावना दिखने वाला ऑस्ट्रिच गर्दन हटाते ही सीधा एंग्री चिकन जैसा नजर आने लगता है। लेकिन सबसे ज्यादा नुकसान हुआ लामा के साथ, क्योंकि बिना गर्दन के वो ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने उसके शरीर पर दूसरा जानवर चिपका दिया हो। और फाइनली स्वान, जिसे लोग दुनिया का सबसे एलिगेंट बर्ड मानते हैं, बिना गर्दन के इतना अजीब दिखता है कि पहली बार देखकर कोई भी डर जाए। बताओ इनमें सबसे वियर्ड कौन लगा?